दोस्तों आज के वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह लोग इलेक्ट्रिसिटी के बढ़े हुए दामों को कम करने के लिए उपाय ढूंढ रहे हैं और ऐसा ही एक उपाय ढूंढा है श्री शंकर नारायणन जी से। चलिए जानते हैं कि उन्होंने इलेक्ट्रिसिटी के बढ़े हुए दामों से निजात पाने के लिए यहाँ पे क्या किया। तो दोस्तों अभी शंकर नारायण जी हमारे साथ हैं। शंकर नारायण जी, वेलकम इन लूम सोलर यूट्यूब चैनल। थैंक यू। So, what was the need you install the AC module here? Only reduce the electricity bill. Electricity bill குறையணும் அப்படின்றதுக்காக ஒண்ணு, பசுமையா இருக்கணும் அப்படின்ற ஒரு காரணமும் ஒண்ணு, என் என்வரன்மெண்ட் ப்ராப்ளம் அதுக்காக காரணமாக இது இன்ஸ்டால் பண்ணிருக்கிறேன். என்வரன்மெண்ட் சேவிங் பர்பஸ் அண்ட் எலக்ட்ரிசிட்டி பில் ரிடியூஸ் பண்ணிக்க பாஸ் சோலார் லகேகா கரண்ட்லி அச்சா காம் கரேகா பர் டே 6 யூனிட் ப்ரொடக்ஷன். சார், வாட் இஸ் த எலக்ட்ரிசிட்டி ரேட் ஹியர் இன் திஸ் ஏரியா? மேக்ஸிமம் பர் யூனிட் 5 ருபீஸ், அபவ் 500 பர் யூனிட் 5 ருபீஸ், இப்போ ரெடியூஸ்டு 3 ருபீஸ் ஆஃப்டர் இன்ஸ்டாலேஷன் ரூம் சோலார் ரெடியூஸ்டு 3 ருபீஸ். எஸ் ஆப்கோ கரண்ட்லி 500 to 800 யூனிட்ஸ் டூ தோனோ மந்த் கன்சியூம் கரேகா சோலார் இன்ஸ்டாலேஷன் கா பாஸ் ஆஃப்டர் ரெடியூஸ் த 500 யூனிட்ஸ் பிலோ பர் தோனோ மந்த் கோ பில். ஸோ கரண்ட்லி பர் யூனிட் 4 ருபீஸ் பே கரேகா. लैंग्वेज का थोड़ा सा प्रॉब्लम है यहाँ पे, सर तमिल में बोल रहे हैं और बड़ी मुश्किल से मैं ये चीज़ समझ पाया हूँ कि जो इलेक्ट्रिसिटी बिल है वो काफ़ी हाई था और उसको रिड्यूस करने के लिए इन्होंने यहाँ पे एसी मॉड्यूल इंस्टॉल किया है और जब इनका बिल 500 यूनिट से नीचे आ जाता है तो वहाँ पे इनको 3 रुपीज़ पर यूनिट के हिसाब से पे करना पड़ता है, तो उस हिसाब से इनका बिल जो है काफ़ी कम हो गया है। सर ये बताएंगे कितना परसेंट कम हुआ है बिल? मोर देन 50%। ये तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि 50% से कम इनका बिजली बिल हो चुका है आज की डेट में सिर्फ 1 किलोवाट एसी मॉड्यूल लगाने के बाद। हाउ मच यू आर सेविंग इन योर मंथली बिल? மாதம் 1500 ரூபாய் எனக்கு மிச்சம் ஆயிருக்கு. லூம் சோலார் போட்டதுனால மாதம் 1500 ரூபாய் மிச்சப்படுத்திருக்கிறேன் எலக்ட்ரிக் பில்ல. ரெண்டு மாதத்துக்கு 1500 டூ மந்த். இந்த தமிழ்நாட்டில் வந்து 2 மாதத்துக்கு ஒரு முறை தான் பில்லு. 2 மாதத்துக்கு 1500 ரூபாய் மிச்சப்படுத்திருக்கிறேன். 2 மந்த் கோ 1500 பில் ரெடியூஸ் ஹோகியா. நார்மல் கோ 4500 பில் கரேகா, கரண்ட்லி 2500 ஆர் 3000 பில் ஹோகியா. ஸோ தோஸ்தோ ஹம் யே ஜானா சாத்தே ஹே கி ஏக் சால் பஹலே ஜப் சர் நே யே இன்ஸ்டாலேஷன் கர்வாயா தா தோ உன்கா கர்ச்சா கித்னா லகா உஸ்கோ லகானே மே? இன்ஸ்டாலேஷன் பண்ணுறதுக்கே 1 லட்சம் ரூபாய் ஆயிடுச்சு. 1 லேக் 85 ரூபாய் அந்த இதுக்கு சோலார் பேனல் அது அசாசரிஸ் ப்ளஸ் என்பிஎஸ் மானிட்டரிங் டிவைஸ் வந்து 15000 ரூபாய். டோட்டல் 1 லட்சம் ரூபாய். ஏ டோட்டல் 1 லேக் எக்ஸ்பென்ஸ் ஓகேயா, இன்க்ளூடிங் மைக்ரோ இன்வெர்டரிங் அண்ட் என்ஃபேஸ் டிவைஸ் மொபைல் மானிட்டரிங் டிவைஸ் கோபாஸ். கரண்ட்லி வித்தவுட் என்ஃபேஸிங் நாட் சப்போர்ட்டிங் ஓகேயா. ஏன்னா கே ரீசன்னா மைக்ரோ இன்வெர்டர் நாட் காம் கரேகா, சம் ப்ரொடக்ஷன் கரனே கப்பாஸ் ஜே எக்ஸ்போர்ட்டிங் ஆகி கரேகா, என்ஃபேஸ் சப்போர்ட் கரே கப்பாஸ் ஏதர் ப்ராப்ளம் சால்வ் ஓகேயா. தோஸ்தோ ஹம் சங்கர் நாராயணன் ஜி சே ஜானா சாஹேங்கே கி ஆஜ் கே டேட் மே வோ யஹாம் பே க்யா க்யா சலா ரஹே ஹேன். ஏர் கண்டிஷன், ஃப்ரிட்ஜ், ஏசி, வாட்டர் மோட்டார், 2 மோட்டார்ஸ், 10 லைட்ஸ், 4 ஃபேன் டெய்லி யூஸ் ஃபார் 24 ஹவர்ஸ், 24 மணி நேரத்தில் யூஸ் பண்ணுவேன். வேறு அவ்வளோ நெக்ஸ்ட் தான் ஒன்றும் மிக்சி கிரைண்டரிங், மிக்சி கிரைண்டர் டெய்லி, இதெல்லாம் டெய்லி யூஸ் பண்ணிட்டு இருக்கிறோம். அது சோலார் சிஸ்டம் தான் யூஸ் பண்ணிட்டு இருக்கிறோம். அதனால் எல்லோரும் அவசியம் சோலார் சிஸ்டம் போகிறது நல்லது, நாட்டுக்கு நல்லது இது. அதே சமயத்தில் எலக்ட்ரிக் பில்லை நம்ம மிச்சப்படுத்தலாம், எலக்ட்ரிக் பில் மிச்சப்படுத்தலாம். அதனால் சோலார் சிஸ்டம் அவசியம் போடணும். அங்கே மக்களுக்கு என்னுடைய வேண்டுகோள். सुकुमारन जी, हम जानना चाहते हैं कि ये आपको ऑर्डर किस तरह से मिला था? तुम सोलह को 375 वाट्स पैनल एसी मॉडल लगाएगा, ये करंटली पर डे 6 यूनिट प्रोडक्शन करेगा. okay. ये वेलूर है ना, ये बहुत ज़्यादा परफॉर्मेंस करेगा. इधर इधर पाली के ये कंफर्टेबल है, बट मोनो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करेगा. okay. ये आदत देखो ना, इधर में पाली करंटली इंस्टॉलेशन करेगा, बट इधर मोनो ये करंटली पर डे 4 यूनिटें मिलेगा पर किलोवाट को. okay. ये 6 यूनिट मिलेगा. ठीक है. तो सर आजकल यहाँ पे टेम्परेचर कितना डिग्री है? 45 डिग्री मैक्सिमम मिलेगा. 45 डिग्री इसमें पाली अच्छा परफॉर्मेंस करेगा, बट करंटली मोनो है बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करेगा. है ना, एक ही पैनल एग्जाम्पल 375 सिंगल पैनल मैक्सिमम 2.2 यूनिट प्रोडक्शन करेगा पीक आवर्स में. आप हमें बताना चाहेंगे कि ये किस तरह से इंस्टॉल किया आपने? 1 ईयर बिफोर, करंटली 1 ईयर वर्किंग. एक साल पहले ये इंस्टॉलेशन हुई है और
ये आपने बिल्कुल जमीन में इसको घुसा दिया है? ये लो रूफ का स्टैंड लगेगा, नीचे से बुलेट आंकर पास नहीं लगेगा के पास, ये अच्छे से फिक्स करेगा। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बिल्कुल मेन रोड से बिल्कुल पास में है ये, और यहाँ पे बहुत डस्ट आती है, तो यहाँ कस्टमर ने जो है एक झाड़ू भी रखा हुआ है जिससे कि वो डेली डेली इसको साफ कर देते हैं। आप देख सकते हैं चारों तरफ कितना अच्छा वातावरण है, चारों तरफ हरे हरे पेड़ हैं, और यहाँ पे टेम्परेचर भी काफ़ी हाई रहता है जिससे कि जो जनरेशन है वो काफ़ी अच्छी हो रही है। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ दिखाना चाहते हैं, जैसे कि ये 1 किलोवाट का ऑन ग्रिड सोलर सिस्टम है, आप देख सकते हैं माइक्रो इन्वर्टर यहाँ पे लगा हुआ है पीछे में, और ये इन्होंने जो है सेफ्टी पर्पज से यहाँ पे ये एक स्विच दिया है। ये अभी तक मैंने किसी के ऊपर, किसी पैनल के ऊपर, स्टैंड के ऊपर मैंने ये देखा नहीं है। तो कस्टमर ने जो है सेफ्टी पर्पज से यहाँ पे जो है जो स्विच है वो स्टैंड के ऊपर ही फिक्स कर दिया है, ये देखिए। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पे शंकर नारायणन जी ने अपने घर पे नेट मीटर भी लगाया है, आप देख सकते हैं नेट मीटर लगा रखा है यहाँ पे, और यहाँ पे भी इनको नेट मीटर लगाने में 4 महीने का टाइम लग गया था, और ये इसके साथ में एनवाई है दोस्तों, क्योंकि ये ऑन ग्रिड सिस्टम है और यहाँ कभी लाइट के कट भी लग जाते हैं तो उसके लिए इन्होंने साथ में बैटरी भी रखा हुआ है, क्योंकि जब लाइट चली जाती है छोटे मोटे कट लगते हैं तो उस टाइम पे ये बैटरी का जो इलेक्ट्रिसिटी है वो यूज करते हैं। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं यहाँ पे किस प्रकार इन्होंने कनेक्शन कर रखा है, ये इनका पुराना वाला मीटर है, ये इनका नया वाला नेट मीटर है, और जैसे कि हम देख सकते हैं कि नेट मीटर लग गया है उसके बावजूद पुराना वाला मीटर इनके डिस्कॉम ने हटाया नहीं है। கன்சல் பண்ணுறது அவசியம் இது தேவை ஒவ்வொருத்தருக்கும், அதனால் அது இன்னும் பசுமைக்கு பசுமைக்கு ஹெல்ப்ஃபுல்லாகவும் இருக்கும், அதே மாதிரி நாட்டுக்கும் நல்லது நல்லது. கிரீன் இந்தியாவுக்கு மோடியோட என்ன கிரீன் இந்தியா, அந்த கிரீன் இந்தியா உதவணும்னாக்கா எல்லோரும் அவசியம் உங்கள் வீட்டுக்கு சோலார் சிஸ்டத்தை இன்ஸ்டால் பண்ணி பண்ணணும், அதனால் நாட்டுக்கு நன்மை தான் தவிர கெட்டது கிடையாது. அதனால் எல்லோரும் அவசியம் வந்து சோலார் இன்ஸ்டால் பண்ணுங்க. என்வரன்மெண்ட் சேவிங் கப்பாஸ் இதர் பூரா சோலார் லகை கப்பாஸ் வெரி குட், அண்ட் என்வரன்மெண்ட்டுக்கு சேவிங் கப்பாஸ் எலக்ட்ரிக்கல் வெஹிக்கிள் கரண்ட்லி ஆகா பூரா என்வரன்மெண்ட் சேவிங் கப்பாஸ் பூரா செல் சக்த அச்சா கிரீன் இண்டியா கப்பாஸ் வெள்ளியூர் ஸ்மார்ட் சிட்டி ஏன்னா ஃபர்ஸ்ட் ஆஃப் ஆல் இதர் பூரா சோலார் லகை கப்பாஸ் என்வரன்மெண்டல் சேவிங் க பர்பஸ் பூரா சோலார் லகை கரண்ட்லி எல்லாரும் சோலாருக்கு மாறுங்க, சோலார் மூலமாக உங்களுக்கு வந்து ஓரளவுக்கு என்வரன்மெண்ட்டை சேவ் பண்ணுங்கள். நன்றி, தேங்க்யூ. சங்கர் நாராயணன் ஜி, வி ஆர் தேங்க்ஃபுல் தட் யூ கேவ் அஸ் யுவர் ப்ரீசியஸ் டைம். ஓகே, நன்றி. तो दोस्तों जैसे कि आज हमने देखा सारे हिंदुस्तान में लोग इलेक्ट्रिसिटी के बढ़े हुए दामों से परेशान हैं और इसीलिए वो एसी मॉड्यूल लगा रहे हैं, श्री शंकर नारायणन जी ने भी इसीलिए यहाँ पे एसी मॉड्यूल लगाया है, और हमने जैसे कि देखा 60% से ज़्यादा जो है वो आज की डेट में सोलर से अपने घर का लोड चला रहे हैं, और ईबी से यानी कि इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड यहाँ पे बोला जाता है ईबी, तो ईबी से वो सिर्फ 35% कंज्यूम कर रहे हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा, यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो लाइक बनेगा, शेयर बनेगा, एंड चैनल सब्सक्राइब बनेगा। थैंक यू।